अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप मेरा यूट्यूब चैनल तारक लैब देख रहे हैं और आज इस वीडियो में मैं ये बताऊंगा कि डेस्कटॉप कंप्यूटर को कैसे असेंबल करते हैं। तो इसके लिए जो एक्सेसरी चाहिए सबसे पहले वो देख लीजिए। ये SMPS है, पावर सप्लाई। ये इसके जैक हैं जो मदरबोर्ड में लगते हैं और हार्ड डिस्क और या DVD अगर लगाते हैं तो उसमें लगते हैं। ये मदरबोर्ड है, ये फ़ैन प्रोसेसर के ऊपर लगने वाला ये प्रोसेसर है, ये 2 रैम है, DDR2 है, ये DVD ड्राइव है और हार्ड डिस्क। तो इन्हीं चीज़ों को असेंबल करके हम पूरा डेस्कटॉप असेंबल कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इस लैच को हम ओपन करेंगे और इसमें प्रोसेसर को फिट करेंगे। ये एक ही डायरेक्शन में फिट होता है, घुमा के नहीं लगा सकते इसको। 2 साइड में 2 छोटे छोटे लॉक होते हैं। इसको ऊपर बिठा देंगे और इसको क्लोज कर देंगे। ये इसमें टाइट होकर बैठ जाएगा। अब इसमें फ़ैन को फिट करना है। तो फ़ैन में ये जो साइडों में लॉक हैं, ये इनको एंटी क्लॉकवाइज करके ऊपर कर लेना है, बैक में कर लेना है। और फिर जब इसको ये फ़ैन अंदर फिट हो जाएगा तो फिर इन्हीं लॉक को क्लॉकवाइज करके तो अंदर प्रेस कर देना है। तो फिर वो टाइट मदरबोर्ड के अंदर ये फ़ैन टाइट हो जाएगा और प्रोसेसर के साथ ठीक से टच हो जाएगा। सबसे पहले ये जो वाइट लॉक हैं इनको मदरबोर्ड में बिठाएंगे, प्रेस कर लेंगे। ये इस तरह इसको प्रेस कर सकते हैं। तो ये मदरबोर्ड में फिर फ़ैन टाइट हो जाएगा। उसके बाद में इसका जो वायर है वो लगाते हैं। पहले रैम लगा लेते हैं। इसको स्लॉट के अंदर लगा के ऊपर से प्रेस करना है और साइडों पे जो लॉक हैं उनको अंदर प्रेस कर देना है। तो फिर वो ठीक से टाइट हो जाती है। दूसरी भी लगाएंगे। अब इसका जो जैक है इसका फ़ैन का, इसको लगाएंगे। ये मदरबोर्ड के जो प्रोसेसर है उसी एरिया में होता है कहीं पे। ये डिफरेंट मदरबोर्ड में डिफरेंट प्लेस पे होता है, लेकिन उसके पास ही होता है। और ये देखना है कि वायर फ़ैन को टच ना हो। अब ये जो पावर जैक है, मेन जैक जो मदरबोर्ड में जाता है, ये वो है। इसको लगा के सिंपली प्रेस कर देंगे। ये एक ही साइड में लगता है, उल्टा अगर लगाना चाहें तो नहीं लगता। अब जो ये 12 वोल्ट का, इसमें 12 वोल्ट सप्लाई है, ये भी मदरबोर्ड में लगता है। अब लगाएंगे हार्ड डिस्क। ये SATA हार्ड डिस्क है 250 GB की। इसमें पहले पावर जैक लगाएंगे, पावर सप्लाई से जो आता है। और फिर जो SATA डाटा केबल है वो हार्ड डिस्क से लगा के मदरबोर्ड के जो डाटा जैक है उसमें लगा देंगे। ये किसी पोर्ट में भी लगा सकते हैं। वहाँ पे जैक 0
या 1 या 2 या 3 इस तरह होते हैं, तो किसी में भी लगाते हैं। यूजुअली अगर 1-2 से स्टार्ट हो तो 1 पे लगाते हैं, और अगर 0 से स्टार्ट हो तो हार्ड डिस्क को 0 पे लगाते हैं। अब DVD को लगाएंगे। ये पावर जैक है इसका। ये भी उल्टा नहीं लगा सकते, एक ही साइड में लगाना है। अगर उल्टा लगाएं तो फिर वो टूटने का उसका होता है। इसकी साटा जो डाटा केबल है मदरबोर्ड में, और दूसरा एंड जो है वो DVD में लगा दें। जी, तो इतना सा काम था। मतलब ये कनेक्शन ऑलमोस्ट हमारे पूरे हो गए हैं। जब हम इस सेटअप को ये VGA केबल पहले लगा लेते हैं, और जब हम इसको केस में फिट करेंगे तो वहाँ पे ऑन ऑफ के लिए एक केबल होगी, और अभी हम सिर्फ यहाँ स्क्रू ड्राइवर से इसको टच करके ऑन करते हैं। तो ये देखिए मदरबोर्ड ऑन हो गया जी। तो ये देखिए अब ऑन हो चुका है, और मैं ये दिखाता हूँ आपको कि जो मॉनिटर है, मॉनिटर पे स्क्रीन में डिस्प्ले भी आ चुका है। अब इसमें हमने जो भी मीडिया से, DVD से या USB से विंडोज़ इंस्टॉल करनी है, या जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना है वो हम कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैंने सिर्फ यही दिखाया कि इसको असेंबल कैसे करते हैं। अब इसको फॉर्मेट करके हम यूज़ के काबिल बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए कितना आसान है, 5-10 मिनट का काम है। ये सारा सेटअप जो है उसमें केस में भी हम कर सकते हैं। मैंने इसको बाहर टेबल पे करके दिखाया है ताकि हर चीज़ इजीली और वाज़े आपको समझ आ जाए। जी, तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। वीडियो अगर अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिए, और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।